नमस्कार, MV हेल्थ टिप्स चैनल में आपका स्वागत है। हम सब चाहते हैं कि रात को हम सुकून की नींद ले सकें और इसीलिए हम बहुत ही बढ़िया आशियाने बनाते हैं। उसमें शांति हो और सुकून हो और एक चैन की नींद मिले, और इसके लिए लोग न जाने क्या क्या उपाय करते हैं। अच्छे अच्छे गद्दे लाते हैं और अपने रूम का माहौल ऐसा बनाते हैं कि उनको चैन की नींद आ सके। इसके बावजूद कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपकी नींद में दखल बन जाते हैं। जी हाँ, कुछ ऐसी चीज़ें जिसका इलाज आप काफ़ी दिन से ढूंढ रहे हैं लेकिन मिल नहीं पा रहा। सबसे ज़्यादा कॉमन बात है खर्राटे। अगर खर्राटे आपको आते हैं तो नींद तो आ जाएगी आपको, लेकिन आपके पड़ोस में सोने वाले की नींद खराब हो जाएगी। अगर आपको खर्राटे आते हैं या आपके किसी परिवारीजन को खर्राटे आते हैं तो उससे छुटकारा पाने के लिए हम इस वीडियो के जरिए कुछ उपाय बताएंगे। तो अगर आप रात को खर्राटे की वजह से नहीं सो पाते तो इस वीडियो को ज़रा गौर से देखिएगा। खर्राटे का पहला घरेलू उपचार है पुदीने का तेल। पुदीने में कई ऐसे तत्व मौजूद होते हैं जो गले और नासाओं की सूजन को कम करने का काम करते हैं। इससे सांस लेना आसान हो जाता है। सोने से पहले पिपरामेंट ऑयल की कुछ बूंदों को पानी में डालकर उससे गरारे कर लें। इस उपाय को कुछ दिन तक करते रहें, फर्क अपने आप सामने होगा। दूसरा उपाय है हल्दी का इस्तेमाल। हल्दी में एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक गुण होते हैं। इसके इस्तेमाल से नासा द्वार साफ हो जाता है, जिससे सांस लेना आसान हो जाता है। रोज रात को सोने से पहले दूध में हल्दी पकाकर हल्दी वाला दूध पीने से फायदा होगा। लहसुन का प्रयोग। साइनस की समस्या में लहसुन का इस्तेमाल बहुत फायदेमंद होता है। लहसुन में हीलिंग क्वालिटी होती है। ये ब्लॉकेज साफ करने के साथ ही श्वसन तंत्र को भी बेहतर बनाती है। अच्छी और चैन की नींद के लिए लहसुन का इस्तेमाल बहुत फायदेमंद है। अगला उपाय है ऑलिव ऑयल। ऑलिव ऑयल एक बहुत कारगर घरेलू उपाय है। इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं। यह श्वसन तंत्र की प्रक्रिया को सुचारू बनाए रखने में बहुत फायदेमंद होता है। इलायची भी है कारगर। इलायची श्वसन तंत्र को खोलने का काम करती है। इससे सांस लेने की प्रक्रिया सुगम होती है। सोने से पहले इलायची के कुछ दानों को गुनगुने पानी के साथ मिलाकर पीने से समस्या में राहत मिलेगी। हमारे द्वारा बताए गए उपाय से आपके धीरे धीरे आने वाले खर्राटे दूर हो जाएंगे। खर्राटे आने में सबसे बड़ा कारण ये होता है कि आपके श्वसन तंत्र में कोई अवरोध आ रहा है, और ये अवरोध तभी आता है जब आप आराम परस्त दुनिया में पड़ जाते हैं। तो भाई, आराम परस्त दुनिया में कुछ नहीं रखा, ये बीमारियों का घर होती है। तो पार्क जाया करें, व्यायाम किया करें। इससे आपके खर्राटे खुद ब खुद दूर हो जाएंगे। हमारे द्वारा बताए गए उपाय या समाधान या फिर जानकारी बड़े बड़े वैद्यों एवं आयुर्वेदाचार्यों की लिखी गई रचनाओं से लिए गए हैं। आप इन्हें पूरे विश्वास के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, कमेंट करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या किसी परेशानी का हल ढूंढ रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद। नमस्कार।